दोस्तों, क्या आपके मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम हो रहा है? यानी कि आपके मोबाइल से आवाज़ आना बंद हो जाता है या फिर आवाज़ आ रहा है, बहुत ही स्लो आ रहा है, सुनाई तक नहीं दे रहा है, तो कैसे दोस्तों आप अपने फ़ोन को ठीक कर सकते हैं? इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आप आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ 2 मिनट के अंदर दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है या फिर बहुत ही स्लो साउंड आ रहा है, सुनाई तक नहीं दे रहा है या फिर आवाज आ ही नहीं रहा है, तो इसे आप ठीक कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको मोबाइल के कुछ ऐसे सेटिंग बताऊंगा जो आपके फोन से साउंड इशू जो हो रहा है वो दोस्तों हमेशा के लिए ठीक कर देगा। ठीक है, तो इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आप अपने मोबाइल को ठीक करेंगे, यानी कि जो आवाज नहीं आ रहा है, जो साउंड प्रॉब्लम आपके फोन में हो रहा है, उसे आप कैसे ठीक करेंगे। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले अपने मोबाइल के अंदर जो सेटिंग दिया होता है इसे ओपन कर लेना है। अब दोस्तों, यहाँ पर जो सेटिंग मैं आपको बताऊंगा इसे ध्यान से करना है। और एक इम्पोर्टेंट बात बता देता हूँ कि कई कई फोन में क्या हो रहा होगा, मतलब कि अलग अलग लोग जो है ये वीडियो को देख रहे हैं, तो किसी किसी के फोन में क्या होगा, साउंड थोड़ा आ रहा होगा या फिर किसी के फोन से आवाज ही नहीं आ रहा होगा, है ना। तो अलग अलग लोगों के प्रॉब्लम होंगे, लेकिन सॉल्यूशन दोस्तों एक ही है। ठीक है, वीडियो को आप पूरा देखिए, जो जो सेटिंग बताऊंगा उसे अपने फोन में आपको करते जाना है। ठीक है, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपने फोन का सेटिंग ओपन करेंगे, जिसके बाद नीचे आएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग मिलेगा, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग में आपको चले आना है। अब यहाँ पर कौन सा सेटिंग करना है ये मैं आपको बताऊं, उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज यार लाइक कर दो, क्योंकि आपका एक एक लाइक हमें वीडियो बनाने के लिए बहुत ही ज्यादा मोटिवेट करता है। तो प्लीज दोस्तों, वीडियो को लाइक करके अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में वीडियो को शेयर कर दो, ताकि जो लोग इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं वो भी हमारे वीडियोस को देखकर अपना जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर पाए। ठीक है, तो वीडियो को शेयर करना मत भूलना। अब यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको चेक करना है कि आपका फोन किस पर क्लिक हो रखा है, यानी कि यहाँ पर 3 ऑप्शन होता है, साउंड, वाइब्रेट और म्यूट। तो अगर म्यूट पर हो गया है तो ऐसे में दोस्तों फोन से जैसे कि किसी का फोन आ रहा है तो आवाज एकदम ना के बराबर आता है, एकदम मतलब समझ लो पता ही नहीं चलता। तो इसलिए दोस्तों अगर ये म्यूट वगैरह पर है या फिर वाइब्रेट पर है तो इस पर से आपको हटाकर इसे आपको साउंड पर क्लिक कर देना है। साउंड पर क्या होगा, आपको किसी का भी कॉल आएगा या फिर आप कोई म्यूजिक वगैरह प्ले करेंगे तो इसमें दोस्तों आपको बराबर साउंड आने वाला है। ठीक है, तो ये चीज सबसे पहले आप यहाँ पर चेक कर लेंगे। ये चेक करने के बाद दोस्तों अब आपको करना क्या है, यहाँ से बैक करना है। अब आपको अपने फोन में एक सेटिंग सर्च करना है, यहाँ पर लिखना है डू नॉट डिस्टर्ब। ठीक है, जैसे कि मैं आपको दिखा दूं, डू नॉट डिस्टर्ब लिखेंगे तो यहाँ पर सबसे ऊपर ही आ जाता है डू नॉट डिस्टर्ब। ये अलग अलग फोन में अलग अलग जगह पर होता है, और कई बार क्या होता है ना दोस्तों, गलती से या फिर आपने किसी को फोन दिया है, बच्चे वगैरह को, तो गलती से ये हमारे फोन के अंदर ये जो है ऑन कर देते हैं। इस तरह से ये ऑन हो जाता है। अब ये जब दोस्तों ऑन हो जाता है ना तो क्या होता है, किसी का कॉल नहीं आता या फिर आता है तो आवाज आवाज का कोई आता पता नहीं चलता। कई बार क्या होता है, हम कुछ सुनते हैं, वीडियो देखने लग जाते हैं तो आवाज आना बंद हो जाता है, ये भी इशू होता है। तो इसीलिए दोस्तों ये जो सेटिंग होता है इसे आपको बंद कर देना है। ये जो डू नॉट डिस्टर्ब है ना, इसे ऑन करके नहीं रखना है। कई लोग क्या है, रात में इसे लगाकर सो जाते हैं कि किसी का कॉल मैसेज ना आए, और सुबह मतलब कि कॉल इसे मतलब बंद करना भूल जाते हैं और ये प्रॉब्लम होने लग जाते हैं। तो ये चीज भी दोस्तों आप अपने फोन में सही कर देंगे।
ठीक है। जिसके बाद आपको यहाँ से बैक कर देना है, यानी कि डू नॉट डिस्टर्ब अगर ऑन है तो उसे भी आपको बंद कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, वापस से अपने फोन के अंदर जो साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग है इसे ओपन करना है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आप अपने फोन के अंदर जो साउंड है उसे इंक्रीज करेंगे, थोड़ा बढ़ाएंगे। ठीक है, मान लीजिए आपके फोन का स्पीकर का जो साउंड है वो कम हो गया है, तो उसे आप कैसे बढ़ाएंगे। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर नीचे आएंगे, यहाँ पर दिया है साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको डॉल्बी एटमॉस सेटिंग देखने को मिलेगा, ये बंद रहेगा, तो आप इसे सबसे पहले यहाँ से ऑन कर देंगे। और याद रखना दोस्तों ये ऑटो पर सेट रहना चाहिए। ठीक है, इसे ऑन करके आपको ऑटो पर सेट रखना है, इससे काफी अच्छा और क्लियर साउंड आएगा, वो भी हाई क्वालिटी का। ठीक है, तो ये सेटिंग आप यहाँ से ऑन कर देंगे। जिसके बाद यहाँ पर एडेप्टर साउंड है, एडेप्ट साउंड के ऊपर क्लिक करेंगे। मान लीजिए दोस्तों आपके फोन के स्पीकर की जो आवाज है वो एकदम ना के बराबर आता है, फुल वॉल्यूम आप कर देते हैं फिर भी आवाज नहीं आता, तो ऐसे में आप ये सेटिंग यहाँ से ऑन कर देंगे। और इसे दोस्तों आप यहाँ पर 3 to 60 यार वाला जो है ये सिलेक्ट कर देंगे। इसमें दोस्तों ज्यादा अच्छा साउंड आपके फोन के स्पीकर से आएगा। अगर इस पे नहीं आता तो ओवर 60 ईयर ओल्ड पर आप इसे जो है क्लिक कर देंगे, जिससे और भी लाउड आपके फोन के स्पीकर से जो साउंड है वो आएगा। ठीक है, तो ये सेटिंग भी आप यहाँ से चेंज कर देंगे। ये सभी सेटिंग करने के बाद दोस्तों आपके फोन के स्पीकर में जो भी इशू रहेगा वो सॉल्व हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर से जो है अच्छा खासा आवाज आना शुरू हो जाएगा। समझ गए? तो एक बार दोस्तों ये सभी सेटिंग ट्राई करना, अगर आपके फोन के स्पीकर में कोई भी प्रॉब्लम रहेगा तो सॉल्व हो जाएगा और आसानी से आपके फोन के स्पीकर से आवाज आना शुरू हो जाएगा। तो अगर आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना, और हाँ एक बात मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद दोस्तों मेरे इस चैनल पर वीडियो को देखने के लिए। मैं बच्चों मेरे इस यूट्यूब टेक बॉय चैनल पर वीडियो को देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से अनेकों धन्यवाद।